सेकेंड हैंड गाड़ी ख़रीदने से पहले आपके कुछ चीज़ में ध्यान देना ज़रूरी पड़ेगा। तो मेरे वीडियो इस लास्ट तक आप देखिए, आपके समझ आ जाएगा। तो सेकेंड हैंड गाड़ी ख़रीदने से पहले क्या क्या चीज़ ध्यान देना पड़ेगा, क्या ख़राब है क्या ठीक है, वो आपको ध्यान देना पड़ेगा। दोस्तों मेरे पास है मारुति 800 कार है। इसका मैं वीडियो आपको दिखाऊंगी करके, इसको रिव्यू करके दिखाऊंगी क्या क्या चीज़ आना पड़ेगा, क्या क्या चीज़ इसको दिखना पड़ेगा सेकेंड हैंड गाड़ी मारुति 800 खरीदने से पहले। हमने ये गाड़ी सेकेंड हैंड ख़रीदा है, ठीक है, लगभग 30,000 में, और 10,000 इसमें मॉडिफिकेशन पर खर्च किया है। टोटल 40,000 खर्च हुआ है गाड़ी। अभी मेरा गाड़ी बहुत रनिंग है, आप दिखा रहा हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों इसको टायर दिखाता हूँ। इसको टायर देखो, इसको टायर के ये जो गुटी है ये एक अच्छे होना चाहिए, और इसको ये जो नट है, नट, इस नट को देखो, इस नट कोई टूटा वगैरह व ख़राब है, इसको मत देखो, ठीक है। फिर इसको सॉकर देखो, सॉकर अगर कुछ ख़राब गाड़ियाँ होती है तो उसको सॉकर चपने से वो जंपिंग करता है, ठीक है। इसको पेंट पर देखो, पेंट बॉडी से, बॉडी की कुछ शेप दिखा दूँ आपको, बॉडी का कोई डेंट वगैरह या कोई रस्ट वगैरह नहीं है। तो इसका मैंने पेंट किया है ऑरेंज और सादा, ठीक है दोस्तों, देख लो पेंट। गाड़ी पूरी तरह से कोई डेंट नहीं है, एकदम ओके है, ठीक है। इसके पीछे तरफ से देखो, पीछे एक बम्पर है जो, इसको पीछे देखो, पीछे इसके एक बहुत बड़ी सी ग्लास है, इस ग्लास में और ऊपर में सादा है और नीचे में कमला है, ऑरेंज हम क्या है। पीछे के टायर देखो, पीछे के टायर भी कुछ अच्छे हैं, देखो एक टायर पर कितना गुटी है, ठीक है। और इसको पीछे भी इंटीरियर देखो, इस इंटीरियर में बहुत मिट्टी लगी हुई है, लेकिन मैं बहुत दिन से गाड़ी चला रहा हूँ लेकिन सर्विस नहीं किया हूँ, इसलिए इसके इतना मिट्टी लगा हुआ है, ठीक है। इस पीछे का व्हील के जो नट देखो, नट पर मैंने इसको पेंट किया है पूरी तरफ से। मैंने इस नट को देखो, इस नट को मैंने अच्छे है, कुछ टूटा वगैरह नहीं है, ठीक है। अब देखो इसको डोर खुलने से, इसको डोर खुलने से ओपन हो जाता है, और इसको डोर लगाने से अच्छे से एक ठक के आवाज़ आती है। जो ख़राब पुरानी गाड़ी है उसके नट ढीला आ जाने से उसके कुछ दूसरी तरफ से आवाज़ आती है, लेकिन ये मेरे अच्छे गाड़ी है इसलिए इसका आवाज़ ज़्यादा ठीक है, ठीक है। आप देखो इसको भीतर में, इंजन में देखो, इंजन में अच्छे है। पहले बैटरी देखो, बैटरी एक न्यू बैटरी है एक साइड का, ठीक है। ये जो बैटरी है इसको वारंटी है, 3 इयर्स का वारंटी है। इस बैटरी को मैंने, इस बैटरी को मालिक ने, गाड़ी जिसका ओनर था वो लगाया, ठीक है। ये देखो, ये है वाइपर मोटर अच्छी क्वालिटी का है। इस वाइपर मोटर से आपके जो गाड़ी का रेनी सीज़न में जो बारिश होता है उसको वाइपर चलाने में काम आता है। इसको मैंने चेंज करा है, ख़राब था इसको मैंने चेंज किया। इसको बारे में आपके देखना चाहती है सेकेंड हैंड गाड़ी खरीद लेके, तो इसमें इंजन देखो, इंजन में ये जो 4 नाट है, इस नाट को अच्छे से देखो, इस नाट में कोई टूटा वगैरह नहीं है, इस दाग वगैरह नहीं है। अगर दाग वगैरह है तो इंजन खुला हुआ है, इसके मतलब इस नाट को अच्छे लगने से कारण तो देखता है आप समझ जाते हैं ये इंजन खुला नहीं है, लेकिन इस इंजन में कुछ प्रॉब्लम भी वगैरह नहीं है, ठीक है। ये जो देखो, ये वाइपर के वाटर, और ये देखो ये कूलेंट वगैरह उसका टैंक है, कूलेंट वगैरह, ठीक है। और देखो दोस्तों इसका वायरिंग वगैरह देखो, वायरिंग में कुछ ये जो तार है ये इंजन का तार है, ठीक है। और ये जो तार कटा हुआ है दिख रहा है, इस तार है, ये वाइपर का मोटर का तार है। मैं चेंज किया तो इसलिए तार को इससे जोड़ना पड़ेगा। और ये इंडिकेटर की तार है। कब आपको समझ आएगा ये गाड़ी में कितना वायरिंग टूटा हुआ है, वो गाड़ी
नहीं खरीदते हैं। ठीक है, ठीक है। इसको अदर लाइट वगैरह, ठीक है, एसी वगैरह जो तार है उस तार को आप फॉलो कीजिए, यानी इंजन में कुछ कुछ तार है उसको तो फॉलो कीजिए। ये है रेडिएटर, रेडिएटर को चेक करना पड़ेगा आपको। ठीक है, ये जो स्टिक है इस स्टिक को आपको देना पड़ेगा। स्टिक धुला लगा है इसलिए मैं गाड़ी सर्विस नहीं किया है। ठीक है, और इस लाइट वगैरह देखो, इस लाइट वगैरह कुछ जल रहा है या नहीं जल रहा है उसको देखो। लाइट वगैरह देखो, इस दोनों लाइट्स कभी अच्छी है, कभी रोड के चलने के लिए अच्छी है। इस लाइट को देखो, इस लाइट भी अच्छे है। ठीक है, ये है इंडिकेटर, ये है इंडिकेटर। ठीक है, अब हम लाइट जलाकर देखेंगे। ठीक है, ये देखो आप, लाइट जलने लगा है क्योंकि मैंने लाइट जलाया है। ठीक है दोस्तों, इसको लाइट को देखो कितनी अच्छी है। ठीक है, पुरानी गाड़ी में ये चीज़ आपके देखना पड़ेगी, वायरिंग और इंजन पहले देखना पड़ेगा। तो आप इंजन के बारे में ख़त्म हो गया बात, तो हम और भी कुछ बात है उस कहेंगे। ठीक है दोस्तों, आप देखना है ये गाड़ी का ये जो ग्लास, ये ग्लास आपको अच्छे से देखना है, ये टूटा वगैरह कुछ फ्रैक्चर वगैरह नहीं है। ठीक है, बॉडी को पहले देख लो, तो ये ग्लास वगैरह देख लो आपको। ठीक है, ठीक है, ये ग्लास ठीक है कि देख लो, ये लुकिंग ग्लास है ठीक है कि देख लो। ठीक है, आप गाड़ी चला कर भी देख लो कितना गियर में कितना जाएगा, और क्लच दबा के देख लो क्लच अच्छे है कि ना। ठीक है, भीतर में देख लो आप, कार के इनसाइड में आप देख लो, कार के इनसाइड में देख लो, ये है गियर, ये है हैंड ब्रेक खींच कर देख लो आप, हैंड ब्रेक ठीक है कि नहीं है। ठीक है, ये जो मीटर वगैरह है इस मीटर को क्लस्टर मीटर। ठीक है, ये फ्यूल गेज वाला देख लो, ये हीट गेज वाला देख लो। ठीक है, और एक चीज़ ध्यान देना पड़ेगा आपको सबके पहले, वो है गाड़ी का स्मार्ट कार्ड एंड टैक्स टोकन। ठीक है, किस ओनर के नाम पे गाड़ी है उस चीज़ पर आपके ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप जो गाड़ी खरीदते हैं वो गाड़ी को आप किस से गाड़ी खरीदते हो उसको जानना पड़ेगा। उसका वोटर आईडी कार्ड या पैन कार्ड वगैरह या ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह वो आपके पास ये एक जेरॉक्स कॉपी रख देना। ठीक है, इस सीट को देखो, सीट कवर को देखो, सीट कवर भी कितनी अच्छे है। ठीक है, कोई टूटा वगैरह नहीं है, ये कोई ख़राब वगैरह नहीं है। ठीक है, इस सीट कवर को देखो, पीछे की तरफ देखो, पीछे के 3 लोग यहाँ पर बैठ सकेंगे। ठीक है, ये अच्छे है, ये एक कवर के लिए तो ये क्या है। ठीक है, ये देखो आप गाड़ी को एकदम सामने से देखो, सामने से देख के आपके पता चलेगा गाड़ी एक्सीडेंट हुआ या नहीं हुआ, या अगर ज़्यादा एक्सीडेंट हुआ गाड़ी आप मत लेंगे। हम ये कहना चाहेंगे आपको, ज़्यादा एक्सीडेंट हुआ गाड़ी आप मत लेंगे। हम आपको एक बार गाड़ी स्टार्ट करके दिखाएंगे इसका साउंड क्या है। ठीक है, गाड़ी स्टार्ट करके आपके दिखाएंगे दोस्तों, देख लो। ठीक है, पहले चाबी ऑन करें, देखो दोस्तों एक बार में गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। और ये देखो दोस्तों, ये है आपको इंडिकेटर वगैरह, ये 5 साइड का है या ये डान साइड का है, ये लेफ़्ट साइड है या राइट साइड है। ठीक है, ये लाइट वगैरह। ठीक है, देख लो आपको। अब इसको रेस करके मैं दिखाती हूँ, इसके साउंड सुन लो, इसका साउंड आप सुन के आपके पता चल गया है ये गाड़ी कितना अच्छा है। ठीक है, हाँ दोस्तों देख लो एक बार पूरा आपको 360 डिग्री कोण में आपको गाड़ी का बॉडी दिखाएंगे, ये अच्छे है, ये बुरा है, ये एक्सीडेंट है या नहीं है। हमारा ये गाड़ी है ये एकदम अच्छे है, इसका कोई डेंट वगैरह नहीं है। ठीक है, हम 360 डिग्री में आपको दिखाएंगे, तो देख लो दोस्तों, अच्छे से देख लो। इसको साइड देख लो दोस्तों, साइड में कितना अच्छा है। देखो दोनों जो हैंडल है वो
मैंने ब्लैक पेंट किया है और नीचे में ऑरेंज, ऊपर में वाइट। इसको मैंने इस कलर को मैंने अच्छा लगा है इसलिए किया, क्योंकि रोड में बहुत गाड़ी हम दिखते हैं तो उसको है ब्लैक, वाइट, रेड, उसको मैंने नहीं पसंद है, तो मैंने ये कलर चूज़ किया है, तो मैंने ये कलर करा है। ठीक है दोस्तों, देख लो एक बार अच्छे से देख लो, गाड़ी का अच्छे से देख लो, इस गाड़ी को ऊपर से देख लो, नीचे से देख लो, कोई डेंट वगैरह नहीं है गाड़ी में। ठीक है, और हम ये गाड़ी बेचना चाहेंगे। ठीक है, कोई इंटरेस्टेड हो तो मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर है, उसको आप नंबर पे कॉल कीजिए। ठीक है, देख लो इस साइड में देख लो, राइट साइड में देख लो, राइट साइड में कुछ भी तरह का डेंट वगैरह नहीं है इस गाड़ी में। ऊपर में देख लो, ऊपर भी अच्छे है। ठीक है, ये गाड़ी को मैंने बहुत दिन से मैंने वाटर सर्विस नहीं किया है, एक बार वाटर सर्विस कर लेता हूँ तो गाड़ी बहुत चमकाएगा। ठीक है दोस्तों, देखो पीछे तरफ के देखो, पीछे भी कितनी अच्छी है, कुछ स्क्रैच वगैरह भी नहीं है गाड़ी में, ग्लास टूटा हुआ स्क्रैच वगैरह इस गाड़ी में कुछ नहीं है। बम्पर की तरफ देख लो ना, बम्पर भी कितना अच्छे हैं। ठीक है, और एक बात है, ये गाड़ी 1 लीटर फ्यूल में आपका 18 किलोमीटर माइलेज देगा। हाँ दोस्तों, यकीन नहीं है तो मेरे बात भूल से समझ लो, ये गाड़ी 18 किमी पर लीटर जाएगा। ये इतना पुराना गाड़ी है लेकिन इसको माइलेज इतना अच्छा है, तो इस गाड़ी को मैंने इसलिए ख़रीदा है। ठीक है, देख लो दोस्तों, गाड़ी में कुछ अच्छे है, कुछ बुराई भी नहीं है। ठीक है, प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लो। आज का वीडियो बस यहीं पर ख़त्म करता हूँ, दूसरे दिन नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा। ठीक है, थैंक यू, जय हिंद। आपको मेरे चैनल में नया हो तो मेरे चैनल आप सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन भी दबा लो, क्योंकि नया वीडियो जो मैं अपलोड करूँगा वो आपके सामने आ जाएंगे। ठीक है, थैंक यू।